नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल रेक्सटोपिया में अशेष दास। आज मैं आपके लिए अनबॉक्सिंग करने वाला हूं वीवो का लेटेस्ट डिवाइस X20 का सबसे पहला फोन है जिसमें आपको देखने को मिलेगा डिस्प्ले में ही फिंगरप्रिंट स्कैनर। तो इधर वीवो X21 प्रोवाइड करता है 6GB के रैम के साथ 128GB का स्टोरेज, जो कि प्राइस है 35,990। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा देखने के लिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले। तो चलिए देखते हैं वीवो X21 का अनबॉक्सिंग करके कि डिवाइस है कैसा। अगर फोन के डिजाइन के बारे में बात करने जाए तो फोन का डिजाइन देख के तो बहुत ही प्रीमियम लुक मिलता है। आपको फ्रंट में फुल बेजल लेस डिस्प्ले मिलेगा, फुल HD डिस्प्ले मिलेगा जो कि सुपर एमोलेड का डिस्प्ले होगा, और बैक साइड में आपको ग्लास का फिनिशिंग मिलेगा और डुअल कैमरा के साथ। डिवाइस के अगर नीचे की तरफ आप देखते हैं तो आपको कुछ अलग देखने को मिलेगा। इधर वीवो ने प्रोवाइड सिम स्लॉट और माइक्रो USB का पोर्ट और प्राइमरी माइक्रोफोन और स्पीकर ग्रिल्स। डिवाइस के अगर सिम स्लॉट की बात करें तो आपको इधर देखने को मिलेगा एक माइक्रो हाइब्रिड स्लॉट, जिसमें आप 2 सिम साथ में यूज कर सकते हैं, नहीं तो एक सिम एक मेमोरी कार्ड साथ में यूज कर सकते हैं। अगर आप इसका USB केबल देखते हैं तो USB टू माइक्रो USB केबल है नॉर्मल सा, अभी भी टाइप C प्रोवाइड नहीं किया है, जो जबकि ये प्राइस रेंज में सारे दूसरे जो ब्रांड्स हैं टाइप C केबल प्रोवाइड करते हैं। इसके बाद हमारा चार्जर की बात करने जाए तो वीवो इधर ये एक सही चीज किया हुआ है। वीवो ने फास्ट चार्जर प्रोवाइड किया है जो 5 वोल्ट 2 एम्पियर 9 वोल्ट 2 एम्पियर आउटपुट सप्लाई करता है। अगर डिवाइस के ईयरफोन की बात करने जाए तो वीवो ने बहुत ही सही डिजाइन किया है ईयरफोन को एक न्यू डिजाइन के साथ। अगर हम मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में बात करने जाएं तो इधर वीवो ने प्रोवाइड किया है आपको 6.28 इंचेस का सुपर एमोलेड का डिस्प्ले, जो कि फुल बेजल-लेस डिस्प्ले होने वाला है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 के प्रोटेक्शन के साथ। जबकि सारे ब्रांड्स प्रोवाइड कर रहे हैं कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5, अभी भी वीवो यूज कर रहा है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3। आपको नीचे की तरफ मिलेगा फिंगरप्रिंट स्कैनर और ऊपर की तरफ सेंटर में मिलेगा आपको कैमरा और सेंसर्स, लाइट सेंसर्स। अगर डिवाइस के स्टोरेज और रैम के बारे में बताऊं तो आपको इधर 6GB का रैम के साथ 128GB का स्टोरेज और एक्सपेंडेबल 256GB तक मिल जाएगा। अगर प्रोसेसर के बारे में बात करने जाए तो इधर वीवो प्रोवाइड करता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 660 का प्रोसेसर। डिवाइस के अगर बैटरी के बारे में आपको बताऊं तो बैटरी इधर वीवो ने प्रोवाइड किया है 32 mAh की बैटरी, 3200 mAh की बैटरी है। अगर डिवाइस के OS के बारे में बात करें तो आपको इधर देखने को मिलेगा फन टच OS 4, जो कि वीवो का कस्टम डिजाइंड OS है। तो ये हो गया सारा स्पेसिफिकेशन वीवो X21 का। आपको कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके, और आपका अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके एग्जैक्ट साइड में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसको भी प्रेस कर देना। मैं बनाता रहता हूँ आपके लिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो।